मैं कौन सा देखता हूँ उसमें? The teaching of Vedantu was amazing. One aspect where Vedantu teaching differed from a normal offline coaching was the attention teachers gave to our doubts. No matter how many times we asked a doubt, the teachers would patiently clear the doubt every single time. And they made learning a very fantastic experience for us. Hey guys, hi, this is Abhishek, Master Teacher of Physics at Vedantu. How is everyone doing, guys? Today we are back on our Saturday quiz time. How is everyone doing? Okay, so the chat is shifted to this side, so I'll be looking a lot of times here. So I'm really sorry if that's getting distracted. Don't mind me, just find on the quiz. Okay, the chat is shifted here. So thank you so much for joining the session, guys. How many of you guys are going to be completely thrilled about this session or are actually excited about this session? Let me know on the chat right now. Balle balle Manoj, hi Shubham. Hi guys. So everyone, I would like all of you guys to join the quiz very fast right now. We're not gonna spend much time here. I would like all of you guys to join because every Saturday there's going to be a quiz. So make sure that you guys are already ready with it. Okay. So what you need to do, if you guys are new, open a laptop or open up your mobile phone, go on to menti.com on your Chrome browser or whatever browser you use, and then put down the code 275884. Jaise hi aap log dal doge, aap log quiz ke andar enter ho jaoge. Aur main dekh sakta hu ki 39 of you guys are hitting the heart. Let me just see ki how many of you guys have joined today. Let me just check. To main dekh sakta hu ki ab tak username dal do aap log. Jaise username daloge, look at the number, man. 35, 36 cross kar chuka hai, 38, 40. Then as soon as that number hits 100, we'll start the quiz. Theek hai? Sir, how are you? I'm amazing, Tony. How are you? Great. Reva, sir, you are just like Khali. Me, yeah. Khali, I'm a very small and tiny guy. I'm definitely not Khali. Okay. Kanishka Penguin, you are? Thank you so much, Aditya. Thank you so much. Okay, already 100 of you guys are here who are watching this session. Quickly join the session, guys. I'll wait just for one more minute. Sir, that train is me. Nimrat, that train is you? Oh, there are a lot of lovely emoticons going on here, isn't it? क्या बात है. चलो गाइस, तो मैं बता देता हूँ, इंस्ट्रक्शंस दे देता हूँ. हर एक क्वेश्चन के बाद विल चेक आउट द लीडर बोर्ड्स और देखेंगे कि लीडर बोर्ड्स चेंज कैसे हो रहा है. एंड आई रियली विश ईच एंड एवरीवन ऑल द बेस्ट सो दैट एटलीस्ट वन टाइम यू कैन कम ऑन द लीडर बोर्ड्स. बट आई वुड लाइक ऑल्सो टू टेल एवरीवन कि यार लीडर बोर्ड में नहीं आ रहे हो ना तो बिल्कुल चिंता मत करना, बिकॉज वी आर हियर टू लर्न समथिंग, नॉट टू बी ऑन द लीडर बोर्ड्स. क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे इट्स व्हाट मैटर्स इज व्हाट्स योर स्कोर in JEE rather than on these leaderboards, isn't it? So competition achhi baat hai, lekin janna, cheezo ko janna wo zyada important hai. Theek hai? That's all. So after every question, you'll be having the leaderboards. There are total 9 questions here. 5 questions will be coming on for general force wala question, jo JEE mains mein aate hain. Uske baad jo 4 questions honge, wo questions honge on the topic, two bodies in contact. So I'm pretty sure ki all of you guys are ready. Correct? Your Johnny sits. Aryan, awesome Aryan. You're very amazing. Okay, Snowflake is me. Awesome. So 90 of you guys have joined. Jaisa yo 10 aur badh jata hai wahan pe, hum apna session start karenge. To mere bachcho, aage tak agar abhi tak aapne like nahi kiya hai is video ko, jaldi like hit karo aur देखते हैं कि बाय द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर सेशन कितने लाइक हो जाते हैं. एंड ऑल्सो कीप हिटिंग दैट लाइक बटन एज फास्ट एज पॉसिबल. बट देर आर ओनली 8 क्वेश्चंस ना प्रीतम, देर आर 9 क्वेश्चंस इन टोटल, डोंट वरी. हाय कृष्णा, ऑसम. 99 100, सो दैट इज द क्यू फॉर अस टू स्टार्ट दिस पर्टिकुलर क्वेज. माय डियर स्टूडेंट्स, ऑल द बेस्ट. क्वेश्चन नंबर 1 ऑन योर स्क्रीन. मे द बेस्ट माइंड्स विन टुडे. हियर इज अ क्वेश्चन गाइस, क्वेश्चन नंबर 1 ऑन योर स्क्रीन. आई विश यू गाइस ऑल द बेस्ट. ओके, अ कॉन्स्टेंट रिटार्डिंग फोर्स ऑफ 50 न्यूटन इज अप्लाइड to a body of mass 20 kg moving with a speed of 15 meters per second, how long does the body take to stop? It's a very simple equation of motion question. जो आपने 9th में ही पढ़ा होगा, 11th में भी आप general में पढ़ रहे होगे. जे मेन्स का question है, थोड़ा उस level का है, मैं नहीं बोलूँगा, काफ़ी easy question here to start with. So let's go, guys. So that's why I've given only 60 seconds to solve this question, because I'm pretty sure you guys are very well equipped to do this. So let's go quickly, jaldi se. 50 bachon ne already vote kar diya aur main dekh sakta hu ki 30 second baki hai. 60 bachon ne vote kar diya, bahut hi tezi se bacche vote karte hue. Who voted? I could see that 48 of you guys gave the right answer. So 48 of you guys, yani ki more than 50% ne answer diya hai sahi. Bahut bahut badhiya guys, congratulations. Ye kafi easy sa problem, agar mujhe ise solve karna hai to hamare screen pe. Ek second bachcho. On the screen right now. हाँ, पहुंच चुके हैं वापस.
तो हाँ, अब देखते हैं कि इसको सॉल्व कैसे करना है. काफी सिंपल प्रॉब्लम, तो इसको सॉल्व करने के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है. सिर्फ आपको क्या आना जाना चाहिए, इक्वेशन ऑफ मोशन आना चाहिए. इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, क्या क्वेश्चन है? अ कांस्टेंट रिटार्डिंग फोर्स ऑफ 50 न्यूटन, यानी कि आपके पास फोर्स है जिसका कितना है -50 न्यूटन. क्यों मैंने माइनस लिया, क्योंकि वो रिटार्डिंग है. उसके बाद क्या है, इज अप्लाइड टू अ बॉडी ऑफ मास 20 kg. मास कितना है यहाँ पे, 20 kg का मास है आपके पास, इजंट इट? तो 20 kg का मास है आपके पास, मूविंग विद द स्पीड ऑफ 15 meters per second, यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 15 meters per second. अब इसके आगे क्या होगा, हाउ लॉन्ग डज द बॉडी टेक टू स्टॉप. तो आपको बताना है कि v जब जीरो होता है कितना टाइम लेता है, वो यही क्वेश्चन है. v जब जीरो होता है कितना टाइम लेता है, तो कैसे फाइंड करेंगे? हम सब जानते हैं यार, f इज इक्वल टू, अरे हमारे पास फॉर्मूला है, f इज इक्वल टू मास इंटू वी माइनस यू बाई टी, करेक्ट? तो ये भी निकालने की जरूरत नहीं मेरे ख्याल से, एक्सेलरेशन निकाल देते हैं पहले से. तो f इज इक्वल टू एम ए, मेरा एक्सेलरेशन है. एक्सेलरेशन क्या होता है, f अपॉन m. फोर्स क्या है आपका, फोर्स आपको दिया हुआ है -50, और मास कितनी दी गई है, मास दी गई है 20 kg. तो 0 0 कैंसिल, आपका एक्सेलरेशन आ गया -2.5 meters per second square, आ गया आपका एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन जैसे मिल जाता है, आप क्या करोगे, आप फाइंड आउट करोगे अभी क्या, सिंपल सा. ओके, तो आप फाइंड करोगे फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, आपको टाइम मिल जाएगा. कैसे, v इज इक्वल टू u प्लस at आपका है, तो आपको क्या निकालना है, t, v तो जीरो है, तो माइनस यू डिवाइड बाई ए. तो आप देख सकते हो कि टाइम नेगेटिव में आ रहा है, नहीं टाइम नेगेटिव में आएगा नहीं बिल्कुल भी. क्यों, आपका u, आपका एक्सेलरेशन भी नेगेटिव में है, u कितना है 15, और एक्सेलरेशन कितना आया -2.5, तो आंसर कितना हो जाएगा आपका, आ जाएगा 6 seconds. बस इतना ही था, सिंपल सी केस, करेक्ट? तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन बने बच्चों, ये हो गया. आप देखते हैं कि लीडर बोर्ड्स में कौन है आफ्टर द फर्स्ट क्वेश्चन, एंड एवरी न्यू स्टूडेंट्स हु इज जॉइनिंग, दैट इज द वे टू जॉइन. जॉइन द क्विज बाय menti.com एंड पुट डाउन द कोड 275884. यू जस्ट हैव टू गो टू योर क्रोम ब्राउजर, पुट डाउन द लिंक एंड सबमिट द कोड, दैट्स ऑल. और मैं देख सकता हूं कि अरे बहुत बढ़िया, चाचा जी ऑन द टॉप, क्या नाम दिया भाई, बहुत ही बढ़िया, ऑसम. तो आपका नाम चेंज करें, मैंने वॉटसन रख दिया, ये था मेरे पास, ये ट्रिक मेरे पास भी है, तो टेंशन लेने की बात नहीं. तो समीर जी ऑन सेकंड, हार्ले क्विन ऑन थर्ड, अल्ट्रा नेक्रो ऑन फोर्थ, दिग्विजय ऑन फिफ्थ, आकाश ऑन सिक्स, जोसेफ ऑन सेवेंथ, अडोल्फ फिटलर ऑन एट, कीर्तना ऑन नाइन्थ, एंड आदित्य फॉर श्योर इज ऑन 10th पोजिशन. कंग्रेचुलेशन गाइज फॉर ऑल दी स्टूडेंट्स हु आर ऑन दी टॉप ऑफ दिस पर्टिकुलर बोर्ड. अगर नहीं हो लीडर बोर्ड पे, चिल मारो, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं. क्वेश्चन नंबर 2 माई डियर स्टूडेंट्स ऑन योर स्क्रीन इज हियर, वेरी इजी क्वेश्चन आ रहा है. सेकेंड क्वेश्चन भी काफी ईजी है, ऑल दी बेस्ट. A body of mass 5 kg is acted upon by two perpendicular forces, 8 Newton and 6 Newton. Give the magnitude and direction of the acceleration of the body. A very, very easy question. What do you guys think? So, I have given you tan theta. De diya aapko. So, aap directly tan theta bata do. Theta batane ki zarurat nahi hai. Ki tan theta bata do, theta find hi kar loge. To simple si baat hai. So, give me the acceleration and tan theta. For this question, you have 90 seconds. Out of that, 30 seconds is already over. A, B, C or D? हाँ शिबूजी, चाचा जी थे. क्या बात है? Okay. Hi Mohan, what's up? After long time, Mohan. Awesome. Ultra Necro? A? अच्छा. Wasim tells me A. Knowledge also goes for A. Nimrat also goes for A. Amit goes for A. Okay. काफी easy problem लग रहा है. बहुत बच्चे सही answer दे पा रहे हैं इसका. B, Himanshu. अभिषेक जी आप चाचा थे. अभिषेक जी क्या नाम रखा अभिषेक जी? आपका पूरा नाम क्यों डाल रहे हो यहाँ पे? अच्छा थोड़ी लगता है. Okay. A, A, B, B. अनुराग ऑब्वियसली रिमेंबर यू, हाउ कैन आई फॉरगेट यू डा. ओके, ए ए ए ए, सब ये ए ए दे रहे हैं, सब लाइक ए ए ए सर, ए सर, ओ सर, सही सही, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया. शिबू आई एम लुकिंग देयर बिकॉज द चैट इज राइट रनिंग राइट देयर, इट्स नॉट हियर एनी मोर, इट्स राइट देयर, सो आई एम लुकिंग देयर. ओके गाइस, एवरीवन आई एम लुकिंग देयर बिकॉज द चैट इज देयर. ओके सिंपल. ओके ए ए, क्या बात है, बहुत बढ़िया गाइस, ऑसम. तो आपका टाइम खत्म होने वाला है 10 सेकंड में, और मैं देख सकता हूं कि 118 बच्चों ने वोट कर दिया है. एपिकली ऑसम गाइस, एपिकली ऑसम. देखते हैं कि क्या आज वो 200 क्रॉस करता है. चलो चलो जल्दी से जल्दी से, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, देखते हैं कि इसको आपने सॉल्व कर पाए कि नहीं. ओ ऑसम मैन, आउट ऑफ 121 स्टूडेंट्स हु वोटेड, 84 ऑफ यू गाइस वर एबल टू गिव द राइट आंसर. दैट्स फिनोमिनल, दैट्स लाइक क्रेजी, इट्स डेफिनेटली मोर देन 70%. क्रेजी, गुड जॉब गाइस, गुड जॉब. इसको कैसे सॉल्व करना है, बहुत सिंपल सी बात. अगेन, अ बॉडी ऑफ मास 5 kg इज एक्टेड अपॉन बाई टू परपेंडिकुलर फोर्सेस ऑफ 8 न्यूटन एंड 6 न्यूटन. सही है, तो आपके पास एक बॉडी है, उस बॉडी का मास कितना है 5 kg, उसमें एक वर्टिकल फोर्स है जो है आपका 6 न्यूटन का, और एक फोर्स है 8 न्यूटन का. इसको आपको ये बताना है कि, तो रिजल्टेंट ये आपका रिजल्टेंट फोर्स है, ये करेक्ट.
तो आपको ये बताना है कि एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन किस डायरेक्शन में होगा. तो ऑब्वियसली एक्सेलरेशन ऑलवेज एक्ट्स इन द डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट फोर्स. एक्सेलरेशन हमेशा रिजल्टेंट फोर्स के डायरेक्शन में एक्ट करता है. तो अगर मेरे रिजल्टेंट फोर्स का डायरेक्शन ये है, एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी ये होगा. तो अगर मैंने फोर्स का निकाल दिया डायरेक्शन, तो एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी निकल ही जाएगा. तो कैसे सॉल्व करेंगे? तो मुझे पहले निकालना है इसका मैग्नीट्यूड. सिंपल सी बात, फोर्स इज इक्वल टू रूट, रिजल्टेंट निकालना है, रूट ऑफ 6 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर. आपका आंसर आ जाना क्या है, कितना? रूट ऑफ 100, जो होता है एफ इज इक्वल टू 10. ये आपका रिजल्टेंट फोर्स है, ये आपका रिजल्टेंट फोर्स है. तो मुझे निकालना है एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन इज इक्वल टू एफ अपॉन एम. एफ कितना है? 10 न्यूटन निकल गया. एम कितना है? 5. तो 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका आ गया है एक्सेलरेशन. देखो मिल गया आपको 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. एंगल क्या है? एंगल इज नथिंग बट tan थीटा. tan थीटा इज नथिंग बट ये वाला एंगल, ये भी 6 न्यूटन हुआ. सो दैट इज नथिंग बट 6/8, विच इज नथिंग बट 0.75. तो आपका ऑप्शन ए इज द एग्जैक्ट करेक्ट आंसर. एंड कंग्रेचुलेशन टू एवरी वन हु गॉट इट राइट. बहुत बढ़िया गाइस. अब देखते हैं कि लीडर बोर्ड्स में कौन है. अब लीडर बोर्ड्स में है हमारे अल्ट्रा नेक्रो ऑन द टॉप, दिग्विजय ऑन द सेकंड. क्या चेंजेस हो रहे हैं अभी? चेंजेस के बाद भी अल्ट्रा नेक्रो ऑन द टॉप, बट यू डोंट वॉन्ट अ नो मी, यू डोंट वॉन्ट माई नेम. वाई डू यू वॉन्ट नेम? अच्छा, वाई डू यू वॉन्ट नेम? आई डोंट वॉन्ट योर नेम. इट्स एब्सोल्यूटली फाइन, इट्स ऑन योर वे. सो वाई डू यू वॉन्ट माई नेम? आई डोंट वॉन्ट योर नेम. एब्सोल्यूटली फाइन. दैट्स सो आई कॉल यू वाई डू यू. ठीक है, सो वाई डू यू इज ऑन सेकंड, जोसेफ इज ऑन थर्ड, दिग्विजय ऑन फोर्थ, समीक्षा ऑन फिफ्थ, राबिया इज ऑन सिक्स, किरण ऑन सेवेंथ, आदित्य फॉर श्योर ऑन एट, एट एंड वसीम ऑन नाइन्थ, एंड म्यूटेंट इज ऑन 10. म्यूटेंट इज वन लवली नेम, म्यूटेंट इज वन लवली नेम. थैंक यू सो मच गाइस. तो 127 ऑफ यू गाइस आर पार्टिसिपेटिंग, लेट्स इंक्रीज दैट नंबर. एवरीवन हु जॉइन न्यू, दैट्स हाउ यू टू जॉइन. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 ऑन योर स्क्रीन्स. लेट्स गो फॉर क्वेश्चन नंबर 3 राइट नाउ. कम ऑन, कम ऑन, कीप अप द एनर्जी, कीप अप द एनर्जी. सिमरन, म्यूटेंट इज यू? स्मरण, म्यूटेंट इज यू. ओके, ग्रेट. वेरी सिंपल क्वेश्चन. A force vector applied on a mass is represented by 6i cap minus 8j cap plus 10, opposite it, 8j cap plus 10 k cap. Okay? An acceleration with 1 meter per second square. What is the mass of the body? So, i, j, k se farak nahi padega. Kyunki agar aapke question aate hai, toh aap easily kar loge. Chacha will rock, Abhishek ji, chalo dekhte, chacha will rock hota hai ki nahi. Sir, what is today's for NTC class? Shibu, the NTC class will be telling you a very brief detail about math today. Sir, the NTC class mein kya hoga? मैट के बारे में फुल डिटेल में बताएंगे आज हम. ठीक है, गोपाल सर आएंगे हमारे और मैट के बारे में डिटेल में बताएंगे क्या होने वाला है कोर्स में. ठीक है, ऑप्शन सी शशि, निमृत जी बी कह रही है. ओके, तो बच्चों इसको करने के लिए आपके पास 15 सेकंड और है, और 110 बच्चों ने वोट कर दिया ऑलरेडी. दैट इज एपिक. बी सी सी बी ए, बच्चे चैट में गाली दे रहे हैं. ओके सर, पुली सिस्टम वाले लोगों ये तो ईजी है. आई नो राइट. अरे निखर जी बिल्कुल सही कह रहे हो आप. पुली सिस्टम हमारे नेक्स्ट सेशन में होने वाला है, यानी कि ट्यूजडे होने वाला है. सैटरडे को हम सिर्फ क्विज करते हैं, पार्टी करते हैं पूरा सैटरडे को. बी सी करेक्ट, सब बी सी बोलते जा रहे हैं, क्या बात है. 89 ऑफ यू गेव द राइट आंसर, दैट इज एपिक. बहुत बढ़िया गाइस, बहुत बढ़िया गाइस, यू गाइस आर ऑसम, थैंक यू सो मच. सो 128 ऑफ यू गाइस हैव वोटेड एंड 89 ऑफ यू गाइस गॉट इट करेक्ट अगेन. क्या बात है यार, बच्चों मचा रहे हो आज तो. क्विज में परसेंटेज बहुत ज्यादा है आप लोगों का. सही, बढ़िया, आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू. इसको कैसे करेंगे हम? आपको निकालना है मास, और मास को आपको रिजल्टेंट वे से निकालना पड़ेगा. फोर्स आपको दिया गया है, एक्सेलरेशन दिया गया है, मास निकालो. फोर्स कैसे निकालेंगे आप? रिजल्टेंट निकालो. रिजल्टेंट क्या होगा? रिजल्टेंट होगा आपका 6 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर प्लस 10 स्क्वायर. हो गया, इसका आंसर क्या आएगा? 100 प्लस 100, तो 100 मान लेके 10√2 आंसर आ गया. ये आपका फोर्स है, और मास कितना होगा? फोर्स बाय एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन 1 है, तो मास भी आपका हो गया 10√2 kg. सिंपल सा क्वेश्चन, मतलब इससे सिंपल क्वेश्चन तो जेई में आ ही नहीं सकता. करेक्ट, बहुत ही बढ़िया गाइस, यू गाइस आर डूइंग रियली ग्रेट, ऑसमली वेल डन. लेट्स गो बैक एंड सी की हाउ मेनी ऑफ यू गाइस आर एक्चुअली पार्टिसिपेटिंग दिस क्विज राइट नाउ, एंड चेक आउट द लीडर बोर्ड्स. 146 स्टूडेंट्स इन द क्विज, एपिक. ओके, लुक एट दिस पर्सन्स नेम हियर. किरण सर हमारे दो बार क्विज के विनर, अभी दोबारा टॉप 10 में आते हुए. किरण क्या बोल रहा है, आज जीतने वाला है तू? किरण आज जीतेगा कि नहीं? आर यू गोना विन किरण, यस और नो?
लाइक फुल फॉर्म में आज, ठीक है. किरण धीरे धीरे ऊपर आ रहा है बच्चों, इस इंसान से बच के रहना. अल्ट्रा नेक्रो ऑन दी टॉप, जोसेफ ऑन सेकंड, वाई डी यू इज ऑन थर्ड, दिग्विजय ऑन फोर्थ, किरण ऑन फिफ्थ, रवि ऑन सिक्स, गुंजित इज ऑन सेवन. गुंजित वेलकम टू द टॉप टेन. सौम्य वेलकम टू टॉप टेन. आदित्य शाही वेलकम टू टॉप टेन. म्यूटिन टॉप टेन, गुड जॉब. जीतने वाला किरण, विल ट्राई. कूल कूल ऑसम, गुड जॉब गाइस. सो वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग टू नोटिस हियर इज 2745 2699 2626 25. The point difference is not that much, hence the graph almost looks like a constant way. वरना graph ऐसे होता. तो बहुत बढ़िया खेल रहे हो, सभी अच्छा खेल रहे हो, बहुत बढ़िया. Moving on forward for the fourth question, guys. ठीक है, 14th question. ये भी काफी easy रहेगा आप लोगों के लिए, जिस तरीके से आप कर रहे हो, concentrate करो. A rubber ball of mass 0.05 kg falls from a height of 1 meter and rebounds to a height of 0.5 meter. Find the impulse. शायद कुछ लोगों के लिए hard हो सकता है, शायद. Not sure though, शायद कुछ हो सकता है. आशीष नहीं हो रहा, हो जाएगा भाई, चल मार, कोशिश करते रहे. बी, ओके, बी इट इज. आई कुड सी दैट द फर्स्ट पर्सन हू टेल्ड इट सेड इट वाज बी, इट वाज तुषार. निमरत टेल्स मी सी. काव्या गोज फॉर डी. अंकिता गेन बी. मीरा बी. सी, ए, सब आ रहे. डी भी आ रहा है, ठीक है. तो ए बी सी डी सब हो चुका है. नहीं आ रहा अथर्व, कोई बात नहीं, कर लेंगे हम, साथ में करेंगे. जिनको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है, साथ में कर लेंगे. ये थोड़ा डिफिकल्ट है, जेई मेंस का प्रॉब्लम है, कभी कभी हार्ड आ जाती है फोर्स में से भी. एबीसीडी अनुराग जी, चलो ठीक है. देखो बच्चों, इंपल्स पूछा गया है. पहले इंपल्स का डेफिनेशन जानते हैं हम सब. फोर्स इंटू टाइम. फोर्स इंटू टाइम कुछ और भी हो सकता है, सोचो, दिमाग लगाओ, मिल जाएगा इसका आंसर. डिफिकल्ट है ना? बिल्कुल नहीं वरुण जी, मैं जब सॉल्व करूंगा ना, समझ में आ जाएगा. आदित्य फॉर श्योर, सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन वी हैव डन ऑन द केस ऑफ इंपल्स. तो आई एम श्योर कि इंपल्स के मामले से आपको समझ आ जाएगा. फोर्थ टाइम ना श्वेता, एग्जैक्टली. स्नेहा बता रहे हैं, कनिष्का जी बता रहे हैं, बिल्कुल. निखिल, कूल निखिल, कूल, थैंक यू सो मच. आई अंडरस्टैंड द रेफरेंस निखिल, थैंक यू सो मच फॉर दैट. आई एम डूइंग ग्रेट श्रीगंडन, हाउ आर यू बडी, जॉइन द सेशन. वेरी गुड हर्ष राठी. देखो हर्ष ने तो फॉर्मुला भी डाल दिया चार्ट में. ही सेड इट, एफ टी इज इक्वल टू मोमेंटम. इतना ही है कि हर्ष, वो मोमेंटम नहीं होगा, वो चेंज इन मोमेंटम होगा. तो सोचो, ध्यान से करो, आंसर आ जाएगा आपको. नहीं आ रहा है महिमा, कोई बात नहीं, हम साथ में कर लेंगे गाइस. चलो, सबका आंसर आ चुका है. 28 ओनली ऑफ यू गाइस वेरी एबल टू गिव द राइट आंसर. ओनली 28, कोई बात नहीं, करते हैं हम साथ में सॉल्व करते हैं, ठीक है. तो इसको ध्यान से देखना, अगर ये नहीं हो पाया तो ध्यान से देखना इसको, ठीक है. तो सबसे पहले पता करते हैं कि फोर्स और इंपल्स होता क्या है. इंपल्स हम सब जानते हैं, फोर्स इनटू टाइम. इंपल्स क्या होता है? इंपल्स होता है आपका फोर्स इनटू टाइम. एग्रीड. अब फोर्स इनटू टाइम कुछ और भी हो सकता है क्या? हम जानते हैं फोर्स इज इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम, दैट इज पी टू माइनस पी वन अपॉन टी. तो आपका एफ टी कितना हो जाएगा? आपका एफ टी हो सकता है पी टू माइनस पी वन, इजंट इट? यानी कि इंपल्स क्या हुआ? इंपल्स आपका हुआ रेट, रेट नहीं बोलूंगा, चेंज इन मोमेंटम. ये आपका हो गया इंपल्स, करेक्ट. तो इसका मतलब ये है, मास मुझे दिया गया है, तो मुझे पी टू माइनस पी वन में क्या चाहिए? आई इज इक्वल टू मास, तो सेम है, वी टू माइनस वी वन. मुझे वी टू और वी वन चाहिए. तो अगर मैंने वी टू और वी वन निकाल दिया, मुझे आंसर मिल जाएगा इसका, करेक्ट. तो वी वन और वी टू निकालता हूं. अब सिनेरियो को देखो आराम से, सिनेरियो से इजीली आ जाएगा वो आंसर. अ रबर बॉल ऑफ मास 0.05 केजी फॉल्स फ्रॉम अ हाइट ऑफ 1 मीटर, ठीक है. तो मतलब आपका जो ऑब्जेक्ट है 1 मीटर ड्रॉप होता है, और जैसे ही ग्राउंड पे लगेगा वी क्या हो जाएगा? जीरो. जैसे ग्राउंड पे लगेगा वी क्या हो जाएगा? जीरो. और जब एक ऑब्जेक्ट फ्री फॉल करता है तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है? जैसे ही ऑब्जेक्ट फ्री फॉल करता है हमारा फॉर्मूला हो जाता है वी इज इक्वल टू रूट ऑफ 2gh. ये हमारा फ्री फॉल का फॉर्मूला है, करेक्ट. तो यहां पे मेरे को v1 मिल जाएगा. v1 कितना है? रूट ऑफ 2 इंटू 10 मान लो इंटू h. 10 या तो 9.8 मानो, h कितना है 1, तो आंसर कितना आएगा? मैं इसको 9.8 मानता हूं ताकि मिस्टेक ना हो कैलकुलेशन में. 9.8 इंटू 2 कितना हुआ? रूट ऑफ 19.6. कितना हुआ? रूट ऑफ 19.6 मीटर्स पर सेकेंड. ये कितना हो गया मेरा? v1. तो मुझे v1 मिल चुका बच्चों. तो आई विल बी इक्वल टू मास कितना है? 0.05. v1 कितना नहीं मिल, v1 मिल चुका है मुझे, रूट ऑफ 19.6 मिल गया, बिल्कुल ठीक है. अब क्या देखना है? अब मुझे v2 निकालना है. v2 के लिए क्या देखोगे आप? ऑब्जेक्ट नीचे से फिर ऊपर गया कितने हाइट तक? 0.5. यहां पे भी अगर मैं इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करूं, मेरा सेम फॉर्मूला आ जाएगा, v इज रूट ऑफ 2gh. क्यों? क्योंकि मैक्सिमम हाइट तक 0.5 मीटर इज द मैक्सिमम हाइट, यानी कि यहां पे v इज इक्वल टू 0.
तो मेरा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से सेम फॉर्मूला आएगा मेरा, v इज इक्वल टू रूट ऑफ tgh. तो मैं जब अप्लाई करूंगा तो मैं कहीं और लिख देता हूं यहां पे, तो यहां पे ध्यान से रखना, v इज इक्वल टू रूट ऑफ 2 इनटू 9.8 इनटू 1/2. 1/2 क्यों? 0.5 मीटर है ना, तो 2 कैंसिल हो गया, v इज इक्वल टू रूट ऑफ 9.8 आ गया रूट ऑफ 9.8. तो मेरा आपको v2 भी मिल चुका है रूट ऑफ 9.8. I will be equal to what? कैलकुलेशन के बाद, ये तो कैलकुलेशन आप कर ही सकते हो, इस कैलकुलेशन के बाद आपका आंसर आ जाएगा 0.38 न्यूटन सेकंड. कितना हलवा क्वेश्चन था, करेक्ट? कितना हलवा क्वेश्चन था, हलवा था कि नहीं? वॉज द क्वेश्चन हलवा और नॉट? यप, नो निम्रत, करेक्ट. तो हमने क्या किया, हमें पता है कि इंपल्स का फॉर्मूला है ये, फिर हमें v2 और v1 फाइंड किया. v1 क्या है? फ्री फॉल का वेलोसिटी का फॉर्मूला, रूट ऑफ 2gh. v2 क्या है? सेम फॉर्मूला, रूट ऑफ 2gh. दोनों में से मैंने वेलोसिटी निकाला, यहां पे डाला, आंसर आ गया, करेक्ट. इजी था क्वेश्चन, एग्जैक्टली राइट. कैलकुलेशन मिस्टेक राजेंद्र, कोई बात नहीं, करेक्ट. इट वॉज अ वेरी इजी क्वेश्चन, सिर्फ आपको फॉर्मूला याद करना था, तो कोई बात नहीं, ईजी नहीं लगा तो चलता है, इट्स ओके, फॉर्मूला भी याद हो गया ना आपको, चलो बहुत बढ़िया गाइस. तो अभी हम आगे बढ़ते हैं. So 28 of you guys were able to give the right answer. अब देखना है कि लीडर बोर्ड्स में कौन है. ओके, ओ हो, क्या देख रहा हूं मैं, टॉप 6 वेर नॉट एबल टू वोट. दैट मेड आदित्य ऑन द टॉप, देवांश ऑन द सेकंड, एग्जाम टाइम ऑन द थर्ड, अल्टरनेक्ट्रो ऑन फोर्थ, निम्रत आ चुकी हमारी टॉप 5 पे. निम्रत जी बल्ले बल्ले ऑन द टॉप 5, जोसेफ ऑन 6, YDU on 7, Digvijay on 8, Kiran on 9th and Rabia is on 10th position. Good job guys, very well done. Keep on doing this. This was the 4th question. We are going to go forward for the 50% of this session. Now on to the 5th question. Congratulations. Bahut easy question aapke samne ye raha. Main bolunga easy hai lekin easy hoga nahi, to dhyan se. Okay. Force, acha this is the 6th question by the way, not the 5th. Humne 50% already complete kar diya. Force between the contact surface of two objects. When the applied force is on the first object is given by, मतलब contact force जब दो object के बीच में क्या होता है, ये हमने derive किया था पिछले session में. तो अगर आपको इसका formula आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं आता है तो बहुत बढ़िया, जान लेंगे भी. ABCD क्या लग रहा है आपको? Once exam time, बहुत बढ़िया. Where is Watson? Shibu is not there. ABCD सब okay, सबके सब थे. 60 of you guys were there in the session. 60 बच्चों जो थे session में सबने ध्यान दिया था. बहुत बढ़िया guys, बहुत बढ़िया. The answer pretty simple. M1F divided by M1 plus M2 is nothing but the equation of the force. अगर आपको इसका derivation याद नहीं है, मैं जल्दी से करके दिखा देता हूं आपको. बहुत छोटा सा derivation है. आपका एक object रखा गया है ऐसे, और ये mass M1 है और ये mass M2 है. अगर मेरा जो force है M1 पे applied है, तो मेरा नॉर्मल यानी कि n क्या होगा? n अप्लाई होगा ऐसे, करेक्ट. और नॉर्मल रिएक्शन इज ड्यू टू दिस फोर्स, तो यानी कि नॉर्मल रिएक्शन का भी फॉर्मूला में क्या मिलेगा? नॉर्मल इज आल्सो अ फोर्स. सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन से हमें आ जाएगा मास इनटू एक्सेलरेशन, करेक्ट. एक्सेलरेशन क्या है इस एंटायर सिस्टम का? इस एंटायर सिस्टम का एक्सेलरेशन क्या होगा? एक्सेलरेशन इज इक्वल टू फोर्स डिवाइडेड बाई टोटल मास. क्योंकि जब आप धक्का मारते हो एक ऑब्जेक्ट को, सिर्फ एक ऑब्जेक्ट मूव नहीं होता है, दोनों ऑब्जेक्ट मूव होते हैं. तो यानी कि टोटल मास पे फोर्स लग रही है, तो ये टोटल मास क्या हो जाएगा? M1 प्लस M2, करेक्ट. तो ये एक्सेलरेशन की वैल्यू मैं यहां डालूंगा, तो नॉर्मल क्या हो जाएगी? मास फोर्स डिवाइड बाय M1 प्लस M2. अब ये कौन सा मास है? ये मास फोर्स किस पे अप्लाई हो रही है? M1 पे. तो नॉर्मल में भी वो M1 होगा. बस अगर फोर्स M2 पे अप्लाई होती तो वो भी M2 हो जाता. इसके बारे में हमने डिटेल में पढ़ा था इन द प्रीवियस सेशन, वीडियो देख लेना जाके. तो ये था छोटा सा डेरिवेशन इसके लिए. तो इसी डेरिवेशन के ऊपर अभी हम आगे क्वेश्चंस करेंगे, तो देखते हैं कितने बच्चे इसका सही आंसर दे पाते हैं, ठीक है. और उसके अलावा 177 स्टूडेंट्स आर पार्टिसिपेटिंग द क्विज, अमेजिंग, 200 होने वाला है. आदित्य जी इसका सही आंसर नहीं दे पाए मेरे ख्याल से, आदित्य जी पिछले सेशन में नहीं थे. तो जो बच्चे थे अल्ट्रा नेक्रो ऑन द टॉप, किरण जी पहुंच चुके हैं. हे भगवान किरण, यार क्या खा क्या था तू. सो किरण इज ऑन द सेकंड ऑलरेडी, दिग्विजय इज ऑन थर्ड, समीक्षा ऑन फोर्थ, विकल्प आल्सो ऑन द फिफ्थ. विकल्प इज आल्सो वेरी स्ट्रॉन्ग प्लेयर इन अवर क्विजेस. आदित्य इज ऑन 6, शशि ऑन 7, गुंजित ऑन 8, चैंप इज ऑन 9th, एंड कनिष्का जी आपका इंतजार कर रहे थे टॉप 10 में. तो कुछ लोग हैं जो काफी स्ट्रॉन्ग खेल रहे हैं, बहुत बहुत बढ़िया.
Yes, Kanishka on the leaderboards. Good job. Very well done. Beam Jina. Hi, Beam. What's up, Mushroom Kiran? Cool, guys. So, congratulations. This was the sixth question. Ab ready ho jao. क्योंकि अब सारे के सारे क्वेश्चन JEE मेंस के लेवल के हैं, काफी सिंपल होंगे. इफ यू अटेंडेड अवर प्रीवियस सेशंस यू विल डू इट वेरी इजीली. ठीक है, सो देयर आर गोइंग टू बी ओनली थ्री क्वेश्चंस नाउ कमिंग. सेवेंथ क्वेश्चन माय डियर स्टूडेंट्स ऑन योर स्क्रीन, ऑल द बेस्ट. इफ यू हैवंट जॉइन द क्विज येट, दैट्स द लिंक. जॉइन द क्विज बाय menti.com, पुट डाउन द कोड 275884, यू आर इन द क्विज. लेट्स गो. अ वेरी सिंपल क्वेश्चन यार, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है. अ 1 kg ब्लॉक एंड 0.5 kg ब्लॉक मूव टुगेदर. If a force of 10 Newton is acting on the heavier mass, find the normal and the acceleration of the system. We just did that formula, acceleration or normal, dono ka formula maine aapko dikhaya tha. Us formula ko yahan pe apply karo aur answer batao. 40 of you guys have voted. Aapke paas 1 minute and 10 seconds hai abhi. Chinta nahi bilkul. Come on guys, let's go. A, B. Hi Saksham. Balle balle console. Saksham ji, obviously. क्या बात है, बहुत बढ़िया गाइस. लेट्स गो. ओके ग्रेट, दिस इज इजी. नो यस आई नो रिशु, इट वाज वेरी इजी. थैंक यू सो मच डेंजर. लक्ष्य जी, आप अपना पापा का नाम क्यों बोल रहे हो बार बार? अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी. और किरण को क्यों बोल रहे हो? बिल्कुल अच्छा नहीं लगता. राइट, ओके, आई नो राइट बच्चों, पता नहीं लक्ष्य पापा का नाम बोल रहे बार बार. चलो जल्दी गाइस. हलवा ना गुंजित, थैंक यू सो मच आदि फॉर श्योर. हाय मुकुंद, हलवा है राइट? इजी, आई नो, बहुत इजी है. 20 सेकंड का क्वेश्चन और 20 सेकंड बाकी है, जल्दी हो जाए जल्दी. अरे मुकुंद जी क्यों नहीं, आपका नाम बार बार ले लेंगे हम. बहुत बढ़िया. अरे किरण जी, आपको इग्नोर कैसे करें? आई नो राइट आदि फॉर श्योर. ओके टाइम इज अप, 3, 2, 1. आपका टाइम खत्म होता है अभी, देखते हैं क्या चल रहा है अभी. 138 of you guys were participating and 92 of you guys, my god, phenomenal percentage going on, phenomenal percentage. 92 of you guys actually gave the right answer. So, kitna percentage hua hai? Kam se kam 75% sahi ki answer diya. Bahut badhiya yaar, I'm very happy about this. You guys are killing it. To isko kaise find out karenge? Agar aapko find out karna hai to kafi easy hua ye. To ye same setup hai. Setup same hai. Humne abhi kiya tha. Setup same hai. 1 kg, 0.5 kg. Force kahan lag raha hai? Force kitna hai? Force aapko diya gaya hai 10 Newton ka. करेक्ट, हेवियर मास पे लग रहा है, यानी कि 1 केजी पे लग रहा है. हमारा क्या फॉर्मूला एक्सेलरेशन का? एफ इज डिवाइडेड बाय टोटल मास 1.5. फोर्स कितना? 10 डिवाइडेड बाय 1.5 कितना आएगा? 6.67 मेरे ख्याल से, होपफुली आएगा. आ गया 6.7 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. करेक्ट, अब इसके अलावा क्या निकालना है? नॉर्मल का फॉर्मूला क्या है? m1 into a, m1 कितना है? 10. सो 10 into 6.67 कितना आएगा आंसर? 66.7. लो आ गया आंसर. सिंपल क्वेश्चन, करेक्ट. तो अगर वो फॉर्मूला याद होता तो ये कर पाते आप लोग. फॉर्मूला याद करना काफी जरूरी. ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं बच्चों. तो ये था सेवेंथ क्वेश्चन से, दो क्वेश्चन और बाकी. तो यानी कि जो अभी लीडर बोर्ड में है उनका लीडर बोर्ड पे टिक जाना काफी इंपॉर्टेंट. टिक रहे हैं बच्चे यार. ओहो, निकला किरण. 15 से रह गया. ओके किरण 15 से रह चुका है. अल्ट्रा नेक्रो काफी गहरा टक्कर देते हुए. अल्ट्रा नेक्रो बहुत बढ़िया. किरण ऑन सेकंड, विकल्प ऑन थर्ड, दिग्विजय ऑन फोर्थ, आदित्य फिफ्थ पे, गुंजित सिक्स, चैम्प सेवन, शशि एट, चंपक चाचा इज ऑन नाइन्थ. ये हमारे दूसरे चाचा जी है. एक चाचा जी टॉप पे थे, अब चाचा जी नाइन्थ पे. एग्जाम टाइम इज ऑन टेन. वंश एग्जाम टाइम मेरे ख्याल से वंश है. राइट वंश, सही में. ओके ग्रेट जॉब चंपक चाचा, यू आर डूइंग ग्रेट. 194 ऑफ यू गाइस आर पार्टिसिपेटिंग दिस क्विज. माय डियर स्टूडेंट्स, यू गाइस आर रॉकिंग. 200 क्रॉस करना है इसको. ठीक है, लाइक नहीं किया अभी तक वीडियो, लाइक करो अभी. चलो बच्चों, अब चलते हैं आगे एट क्वेश्चन की तरफ. ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, तो कोशिश करना कि सही आंसर दे दे. ठीक है, चलो. अ हॉरिजॉन्टल फोर्स ऑफ 500 न्यूटन पुल्स टू मासेस 10 केजीस एंड 20 केजीस कनेक्टेड अक्रॉस अ स्ट्रिंग. अभी स्ट्रिंग वाली बात है तो इसका मैंने फॉर्मूला अभी नहीं करवाया, लेकिन पिछले सेशन में करवाया था. तो नॉर्मल वाला जो फॉर्मूला है और टेंशन का जो फॉर्मूला है स्ट्रिंग पे ऑलमोस्ट सेम है. तो अगर आप समझ सकते हो उसको तो आप लोग कर पाओगे बहुत ही ईजी से. वॉट इज द एक्सेलरेशन ऑन द स्ट्रिंग? बताओ क्या एक्सेलरेशन है स्ट्रिंग का, जल्दी से. एक्सेलरेशन ही बता सकते हो, टेंशन ही बता सकते हो. एक्सेलरेशन एंड टेंशन ऑन द स्ट्रिंग है. ठीक है, एक्सेलरेशन एंड टेंशन ऑन द स्ट्रिंग है. ए बी सी डी, न्यू बोर्ड. हाँ यार, नया बोर्ड है. समझ गए क्या? कैसे समझ जाते हो यार? ओके कोई बात नहीं हरीश जी, हरीश भदवा जी, हम संभाल लेंगे. ए बी सी डी बताओ जल्दी से. बी लग रहा है, ए लग रहा है, डी आ रहा है. कनिष्का डी आ रहा है तो हो सकता है, मतलब बिल्कुल हो सकता है डी. सोचो ध्यान से.
A, B, C, या D? D पक्का? Very tricky, Rishraj. It's not tricky. It's actually pretty easy. बहुत easy question. काफी easy question है ये. D आ रहा है? गुंजित आपका भी D आ रहा है? बहुत बढ़िया. Confused? कोई बात नहीं. Chill मारो. Sure, bro. We'll definitely talk in English as well. कोई बात नहीं. Okay, D, ultra necro. Shibu, you are ultra necro. Oh, damn, man. Shibu, you're crazy, bro. Being in 10th standard, you are killing the people. Nice. So, Shibu jo jeet raha, shayad, Shibu is ultra necro. He is in 10th standard and he is killing you guys right now so badly. No, you're not Shibu. Achha, theek hai. Ultra necro koi aur hai. Theek hai. Jaldi. Time is up. That's crazy, guys. That's crazy. 68 of you guys gave the right answer. 133 of you guys voted and out of that 68 gave the right answer. This was not that difficult question, but I'm really proud that a lot of you guys at least attempted it. So, mujhe batao, before I solve this, how many of you guys actually gave your best to do it? How many of you guys gave your best to do it? Like, give me a quick balle balle. That's the happiness I have. Yeah, Shahi? Yes, that's all I want, guys. That's all I want. Thank you so much for that. Theek hai? So, kya hai? Horizontal force of 500 Newton pulls two masses, 10 kg and 20 kg. So, you have two masses, 10 kg. Connected with a string and this is 20 kg and a force of 500 newtons is pulling them. The question is, what is the acceleration and tension on the string? Dekho, acceleration ka formula same hai. Jab do masses hote hai string ka, acceleration ka formula same hai. Kya acceleration ka formula? Acceleration is equal to force divided by total mass, 30. Force kitna hai? 500 by 30, yani ke 50 by 3. What is 50 by 3? It's damn 16.67 meter per second square. Chill life. Take a same formula as that of the two objects in contact. Same formula. That's the reason I gave this question now. Next point is nothing but the tension. Now, apparently the tension's formula is also same as the normal. What is the tension formula? Tension formula is equal to M1 into F or M1 into A. Correct. What is M? 10. What is A? A is nothing but we just got 16.67. So the answer comes out to 166.7 newtons. See? That's all. Same formula we applied for normal. Same formula is for tension. So whenever you get two objects in contact through a string, apply the same formula as the normal so you can completely forget one of them. Kyunki dono ka same formula hai. Correct? Simple si baat bachcho. To ye agar aapko aa jata to kar lete aap log. Dekhte hain leaderboards mein kaun hai for the last second question. Here is the leaderboards. Interesting. A Kiran nikal gaya. Kiran aage nikalte hue. Pahunch gaya upar Kiran. For the last second question, Kiran upar aa chuka hai, balle balle pe chal raha hai Kiran. Ultra Necro on the second position with a point difference of about 53 points. That is epic. Vikalp on third, Aditya on fourth, Gunjit on fifth. Gunjit was the fastest here. Digvijay on the sixth, Sashi on seventh, Abhijit on eighth, Kanishka on ninth and Pritam on tenth. Kanishka ek step upar jaate hue, Pritam ji, welcome to the top 10 yaar. Congratulations. Abhijit, welcome to top 10 as well. Bahut mehnat kar rahe ho aap log, bahut badhiya. Kiran, aakhri question hai, tik ja. 198 are there. Let's cross that 200 right now. Hit that like button as well. ठीक है अब आगे बढ़ते हैं फॉर द फाइनल क्वेश्चन टुडे फाइनल क्वेश्चन इज गोइंग टू बी सुपर इजी फाइनल क्वेश्चन इज गोइंग टू बी सुपर इजी बस दो मासेस के बदले तीन मास हो जाएंगे तो इजी हो जाता है पता नहीं कैसे लेकिन हो जाता है ओके थ्री ब्लॉक्स ऑफ मासेस 2 केजी 3 केजी एंड 5 केजी आर कनेक्टेड टू ईच अदर विथ अ लाइट स्ट्रिंग द सिस्टम इज पुल्ड बाय अ फोर्स ऑफ एफ 10 न्यूटन्स देन टेंशन T1 इज डायग्राम दिख रहा होगा नहीं है नहीं दिखेगा डायग्राम नहीं है खुद बनाना ठीक है फिगर बोला है नहीं दिखाऊंगा मैं खुद बनाओ बल्ले बल्ले गुड जॉब आशुतोष ओके गाइस लेट्स गो गलत हो गया आदित्य चलता है यार इट्स माइन व्हाई इज द कलर चेंजिंग शिबु आई डोंट नो इट्स अ सेटिंग बिकॉज़ आई कैन चूज मल्टीपल कलर्स हियर पता नहीं मजा आता है ए बी सी डी जन्नत मनीष बिल्कुल नहीं इट्स नॉट जन्नत एट ऑल लेट्स गो प्रीतम इज वेरी हैप्पी इज ऑन द टॉप 10 गुड जॉब गाइस फाइनल क्वेश्चन हिट इट हार्ड लेट्स गो If you have not hit the like button yet, I would like to hit the like button. Kitne ho gaye likes? Kitne ho gaye likes? Bata dena bachcho. 200 cross kiya? 200 cross karna hai zaruri. Kaafi zaruri. So easy? Easy red Manish, that's what I'm talking. Everyone has voted? Kya baat hai? Bahut badhiya. 143 likes ho chunge hai. Bachcho, 200 cross karwana hai usko. And 32 of you guys gave the right answer for the final question. बच्चों ये काफी इजी क्वेश्चन दिखाता हूं मैं कैसे करना है इसको इसको ध्यान से देखो इसको समझ गए तो जिंदगी सवर जाएगी आप लोगों की इसको ध्यान से देखना देयर आर थ्री बॉक्सेस 2 केजी 3 केजी और कितना है 5 केजी हां 5 केजी ऑल ऑफ देम कनेक्टेड अक्रॉस द स्ट्रिंग यहां पे टेंशन T1 और यहां पे टेंशन T2
और ये कितना पूछा हुआ है, ये आपको बोला गया है कि फोर्स 10 न्यूटन है, करेक्ट? कितना है फोर्स? 10 न्यूटन, करेक्ट? अब इसको कैसे पता करेंगे कि क्या आंसर होगा इसका? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, अगर T1 पता करना है, फॉर्मूला सेम, क्या है फॉर्मूला? एम वन ए, क्या है फॉर्मूला? एम वन इंटू ए, बस। एक्सेलेरेशन कैसे पता करोगे आप? आपको पता है एक्सेलेरेशन का फॉर्मूला क्या है? एक्सेलेरेशन का फॉर्मूला है एफ डिवाइड बाई टोटल मास, यानी कि 2 + 3 + 5 = 10। एम वन कितना? 2, सो 2 इंटू फोर्स कितना हुआ? 10 डिवाइडेड बाई 10, नहीं कुछ गलत कर रहा हूं मैं, हाँ सॉरी माई मिस्टेक। अगर आप यहां पे ध्यान से देखोगे, ये जो टेंशन स्ट्रिंग है ये तीसरा और पांचवें वेट को खींचेगा, हमारा जो फोर्स 10 न्यूटन है वो तीनों ब्लॉक्स को खींचेगा, जो टेंशन है T1 वो सिर्फ इन दो ब्लॉक्स को खींचेगा, और जो टेंशन T2 है वो सिर्फ पांचवें वाले केजी को खींचेगा, करेक्ट? तो टेंशन क्या होता है? पुलिंग फोर्स होता है, तो तीन और पांच को खींचेगा टेंशन T1, तो यानी कि जो मास पे एक्ट करेगा वो होना चाहिए 3 और 5, वो हो जाएगा 8, ठीक है? तो ये हो जाएगा 8, तो 10 और 10 कैंसिल, ये हो गया 8 न्यूटन, बस, ठीक है? अगेन आई रिपीट द सेम स्टेटमेंट माय डियर स्टूडेंट्स, दिस फोर्स विच वी आर अप्लाइंग इज पुलिंग ऑल द 3 ऑब्जेक्ट्स, द टेंशन T1 इज पुलिंग ओनली 2 ऑब्जेक्ट्स 3 and 5, सो व्हेन द मास ऑन विच इट इज एक्टिंग इज 3 + 5 = 8 kgs, द टेंशन T2 विल ओनली पुल 5 kgs, सो इफ दे वेर आस्किंग द टेंशन T2 यू वुड हैव ओनली टेकन द 5 kgs एज द मास, सिंपल एज दैट, ठीक है? दैट माई डियर स्टूडेंट्स वॉज द फाइनल क्वेश्चन टूडे, लेट अस गो अहेड फॉर द फाइनल लीडर बोर्ड एंड लेट सी हु हैज टॉप्ड इट। सैडली अल्ट्रा नेक्रो आदित्य एंड गुंजित वेर नॉट एबल टू गेट इट, बट किरण गॉट इट, सो डेफिनेटली इज द विनर टूडे। कंग्रेचुलेशंस किरण, कंग्रेचुलेशंस किरण, वेरी वेल डन बडी, दिस द थर्ड टाइम किरण इज विनिंग वन ऑफ द क्विजेस, कंग्रेचुलेशंस किरण। विकल्प गेव अ रियली टफ फाइट, लुक एट इट, ही केम टू 6226, ओनली अ डिफरेंस ऑफ 120 पॉइंट्स, सो विकल्प यू आर ऑल्सो अ वेरी गुड कंटेंडर इन अवर क्विजेस, गुड जॉब विकल्प। दिग्विजय वेरी वेल डन ऑन थर्ड, आई कुड सी शशि इज ऑन फोर्थ, गुड जॉब शशि, वेरी वेल डन, एंड प्रीतम इज ऑन फिफ्थ, Sunayan, congratulations Sunayan, at the end moment you are on top 10. Ultra Necro, a very tough fight bro, very tough fight bro, well done. 7th, Aditya is on 8th, Sumit on 9th and Gunji is on 10th. Everyone on the leaderboards, a lot of you guys were constantly there, commendable. Everyone who gave your best, phenomenal guys. I just want that you guys keep giving your best, that's all I want. So, that is all for today. In the next session on Tuesday, we'll be talking about the pulley questions. Very much important questions for your JEE Mains and Advanced. We'll be dedicating ourselves for the pulley questions. All the types of pulley questions we'll be doing. So I believe all of you guys will be there to check out the video, isn't it? So congratulations, yaar. Ek bar finally balle balle ho jaye on the chat. Give me a quick balle balle on the chat. Pulley question is going to happen from the next session. That's on Tuesday. Give me a quick balle balle. Thank you so much, guys. You guys are amazing. Balle balle, yes. Okay, now apart from this particular quiz today, my dear students, you will be having a straight lines live quiz from Arvind Sutar sir, and then you will have special formats from our own Pulkit sir, theek hai? To matlab aaj to quiz hi quiz hai, do quiz straight forward yaar, maza aane wala aaj bachcho ko, bahut badhiya guys, so thank you so much Mukund. So my dear students, I would request all of you guys, if you guys enjoyed this particular live quiz, please go ahead and hit that like button as fast as possible. I can see that it's already 170. I would like all of you guys to make it cross 200. Dekhte hain kitne hota hai. Theek hai? Good job. Thank you so much. Okay, great job. Theek hai? So I'll be coming on live again every Tuesday, Thursday and Saturday exactly at 4 o'clock. And next Tuesday, I'm going to come live for the topic pulley questions related to Newton's laws of motion. Cool guys? So bye-bye. Good night. Take care. Naam lele. Ashish ji, ne lele aapka naam. Bye-bye guys. Bye-bye. Okay, I could see 189 likes ho chuke. I'm pretty sure ki by the end of this session, it will be crossing 200 likes. Thank you so much guys for your lovely, lovely participation. With that, I'll end the session today. You guys are all amazing. Keep coming to the sessions, keep learning a lot. And if you guys love this video, share the video as well. Subscribe to the channel as fast as possible. With that, this is Abhishek signing off. Bye-bye.